अरे यार। हेलो। हेलो। हाँ मालिक। हाँ। अरे मालिक वो थोड़ा सा गलती हो गई। I need consumables. गलती हो Get गई, in the क्या हो car. गया? हाँ वो क्या है कि हेलो। हाँ हाँ बोलो ना, थोड़ा मैं आया हूँ अपने साड़ू भाई के यहाँ, तो बाद में बात करूँ क्या? बाद में नहीं मालिक, वो नींद लग गई थी। आए? नींद लग गई थी मालिक, तो गाड़ी पलट गई है रास्ते में थोड़ा सा। क्या? आए? ये क्या बोल रहे हो? अरे मालिक गाड़ी पलट गई है, नींद लग गई थी थोड़ा सा। हाँ। हाँ तो मालिक यार वहाँ थोड़ा सा पैसा वैसा भेज